एक घने और सरसब्ज जंगल में एक बड़ा सा हाथी रहता था। हाथी बहुत ताकतवर था मगर दिल का बहुत नरम था। उसी जंगल में एक चालाक मगर अकेली लोमड़ी भी रहती थी। एक दिन जंगल में जोरदार तूफान आया। दरख्त गिर गए, रास्ते बंद हो गए और लोमड़ी एक गहरे गड्ढे में जा गिरी। लोमड़ी ने जोर जोर से आवाज लगाई, कोई है, मुझे बचाओ। हाथी ने अपनी लंबी सोनट गड्ढे में डाली। लोमड़ी ने सोनट पकड़ी और हाथी ने आहिस्ता आहिस्ता उसे बाहर निकाल लिया। कुछ दिन बाद एक शिकारी जंगल में आया। इसने हाथी के लिए जाल बिछा दिया। हाथी बेखबर चलता हवा जाल में फंस गया। हाथी ने जोर लगाया मगर जाल मजबूत था। तभी लोमड़ी वहां पहुंच गई। इसने फौरन अपनी अकल इस्तेमाल की। लोमड़ी ने शिकारी के पीछे जाकर इसके सामान को इधर उधर कर दिया। ऊंची आवाजें निकालीं जिससे शिकारी डर कर भाग गया। फिर लोमड़ी ने दांतों से जाल काटा और हाथी को आज़ाद कर दिया। हाथी ने खुश होकर कहा, आज तुमने साबित कर दिया कि ताकत से ज़्यादा अकल और दोस्ती कीमती होती है। इस दिन के बाद हाथी और लोमड़ी बेहतरीन दोस्त बन गए।